आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ ऐसे 3 घरेलू उपाय जिसको आप कफ एंड कोल्ड यानी कि सर्दी, खांसी एंड जुकाम में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडीज़ है। वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले हम बनाने वाले हैं सूट की गोली, जिसमें हम घी, गुड़ एंड सूट का पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर का इस्तेमाल करने वाले हैं। सबसे पहले हम 4 से 5 टेबलस्पून सूट का पाउडर ले लेंगे। अब हम एकदम बारीक चॉप किया हुआ देसी गुड़ ले लेंगे। इसे भी हमें 4-5 स्पून लेना है। इसमें आप देसी गुड़ का ही इस्तेमाल करें। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूट एंड गुड़ दोनों का नेचर गर्म होता है, जो आपको सर्दी, खांसी, गले के दर्द में काफ़ी आराम देता है। सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करेंगे जब तक ये बाइंडिंग फॉर्म में ना आ जाए। एकदम से घी ना डालें, इसको थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। अगर ड्राई लगे तो 1 स्पून घी ऐड कर दें ऊपर से। घी को हमें पिघलाकर ही इस्तेमाल करना है। अब ये ड्राई लग रहा है तो मैं 1 आध टेबलस्पून और घी ऐड कर दूंगी। आप देख सकते हैं ये बाइंडिंग फॉर्म में आ चुका है। अब इसकी हम छोटी छोटी गोलियां बना देंगे। ये काफ़ी गर्म होता है तो दिन में सिर्फ 1 ही गोली खाने के बाद ले। ये सिर्फ सर्दियों में इस्तेमाल करें, एज ये काफ़ी गर्म होता है। हमारी सूट की गोलियां बनकर रेडी है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। अब हम बनाएंगे टर्मरिक वाटर यानी कि हल्दी का पानी। सबसे पहले 1 गिलास पानी ले लेंगे। अब हम पानी में बॉईल आ जाने देंगे। पानी में बॉईल आ गया है। अब मैं यहाँ पर ½ टेबलस्पून हल्दी ऐड कर रही हूँ। ¼ टेबलस्पून हींग ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ले लें। 1/4 टेबलस्पून काला नमक ऐड कर देंगे। अब सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको खांसी है या जुकाम है, गले में दर्द है, तो आप इसको रात को सोने से पहले कंज्यूम कर सकते हैं। अब हम इसमें 1 स्पून घी ऐड कर देंगे एंड इसमें एक बॉईल आ जाने देंगे। ये भी एक काफ़ी इफ़ेक्टिव नुस्खा है। इसका एक बार आप ज़रूर से ट्राई दें, आपको सच में बहुत ही राहत देगा ये। हमारा हल्दी वाटर बनकर रेडी है। इसे गर्मा गर्म ही सर्व कर ले। अब हम बनाने जा रहे हैं वार्म लेमन वाटर। सबसे पहले 1 गिलास पानी ले लेंगे। अब हम इसे बिल्कुल हल्का सा गर्म कर लेंगे। हाथ डाल के चेक कर ले एंड ध्यान रहे बहुत ज़्यादा गर्म ना हो जाए। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हम ½ लेमन जूस ऐड कर देंगे।
नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। 1/4 टेबलस्पून काला नमक ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स कर दे। इसको भी आप रात को सोने से पहले कंज्यूम कर सकते हैं। ये आपको सर्दी में काफ़ी राहत देगा। इसको तुरंत ही सर्व कर दे। ये तीनों रेमेडीज़ काफ़ी इफ़ेक्टिव है। इसका इस्तेमाल करने से आपको काफ़ी राहत मिलेगी। जैसे सीज़न चेंज होता है हमें सर्दी खांसी हो जाती है, तो इसमें आप घर के नुस्खे का इस्तेमाल करें एंड स्वस्थ रहे। आई होप आपको ये उपाय ज़रूर से पसंद आए होंगे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड रुनम्स किचन को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू सो मच एंड टेक केयर।